आज हम आपको बताएंगे मोबाइल के अंदर चार्जिंग सॉकेट। ये नॉर्मल इसको बोलते हैं LG माइक्रो पिन, और एक आता है C टाइप का। ठीक है, इनके चार्जिंग सॉकेट प्राइस क्या होती है और जबकि देते कितने हैं प्राइस। ये LG 3500 ये 3 से 4 रुपये 5 रुपये में आता है, ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है, इसको लगाने के बाद में दुकानदार इसको कम से कम 150, 200, 250 कस्टमर को बोलता है। C टाइप का सॉकेट आता है, वो होता है नॉर्मली वो भी होता है समथिंग जैसे इसी टाइप है। मैं बताता हूँ मैं इसी टाइप का सॉकेट। ये इसी टाइप का सॉकेट, इसकी कीमत होती है 10 से 15 रुपये। इसका ले लेता है 250-300 रुपये। ठीक है, आप उससे कम भी करा सकते हो दुकानदार से, क्योंकि कुछ ज़्यादा ही चार्ज दिया जाता है। ये सॉकेट है, इनके 3 से 4 रुपये में आते हैं, 5 रुपये ज़्यादा से ज़्यादा और लेते हैं। इसको डालने के कम से कम 70 से 80 रुपये लेते हैं, 3 रुपये 10 रुपये।